समुद्र के अंदर मिली चौंकाने वाली चीजें जिन्हें देखकर तो आप भी एक लाइक करे बिना नहीं जा पाओगे। नंबर 3, जब कुछ स्क्वाड डाइवर अंडर ओशन स्विमिंग कर रहे थे तो उन्हें दूर से एक टर्टल दिखाई दे रहा था जो काफी मुसीबत में लग रहा था। जब ये इसके पास जाते हैं तो देखते हैं कि ये टर्टल फिशिंग नेट में काफी बुरे तरीके से फंसा हुआ था जो ऊपर जाकर सांस भी नहीं ले पा रहा था। तो ये डाइवर्स इस नेट को ही काट देते हैं और इसे आजाद कर देते हैं। नंबर 2, जब कुछ कपल समुद्र किनारे बीच पर घूमने के लिए गए थे तो उन्हें जॉइंट टर्टल उल्टा पड़ा हुआ दिखाई दे रहा था जो सीधा भी नहीं हो पा रहा था, जिसे ये काफी मुश्किल से सीधा कर देते हैं और वापस समुद्र की ओर छोड़ देते हैं, जिसके लिए एक लाइक तो बनता है। नंबर 1, फ्लोरिडा में इस फिशरमैन के कांटे में एक बेबी शार्क फंस चुकी थी जिसे ये ऊपर की ओर खींच रहा था। तभी एक बिग गोलाइथ फिश आती है और बेबी शार्क को छीनकर ले जाती है।